एक पेड़ की डाली पर एक चिड़िया और एक चिड़ा रहा करते थे। एक दिन चिड़िया चिड़े से कहती है कि कहीं तुम मुझे छोड़कर उड़ तो नहीं जाओगे। तो चिड़ा कहता है कि अगर मैं उड़ जाऊं तो तुम मुझे पकड़ लेना। तो चिड़िया बड़ी मासूमियत से कहती है, मैं तुम्हें पकड़ तो सकती हूँ मगर फिर पा तो नहीं सकती। ये सुनकर चिड़े की आंखों में आंसू आ जाते हैं और वो अपने पंख को तोड़ देता है और कहता है कि अब हम हमेशा साथ रहेंगे। फिर एक दिन जोर की तूफान आती है और चिड़िया उड़ने लगती है और चिड़ा कहता है कि तुम उड़ जाओ, मैं नहीं उड़ सकता। और चिड़िया अचानक से उड़ जाती है और कहती है अपना ख्याल रखना। जब तूफान थमता है और चिड़िया वापस आती है तो देखती है कि चिड़ा मर चुका होता है और एक पेड़ की डाली पर लिखा होता है कि काश वो एक बार तो कहकर जाती कि मैं तुम्हें छोड़कर नहीं उड़ सकती, तो शायद मैं तूफान आने से पहले नहीं मरता।